हाय क्यूरियस। छींक आना आम बात है, लेकिन छींक को रोकना बिल्कुल आम बात नहीं है। अगर आप अपनी छींक को रोकते हैं या ऐसी कोशिश करते हैं तो शायद आप अपने सिर या फिर दिल की किसी नस को फटने का न्योता दे रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, एक मेडिकल रिसर्च में पाया गया है कि अगर कोई इंसान अपनी छींक को रोकता है तो उसके दिमाग या दिल की नस कुछ ही मिनटों में फट सकती है। तो दोस्तों, अगली बार इस बात का ध्यान जरूर रखना और छींक को बिल्कुल मत रखना, और अपने हाथ को भी बिल्कुल मत रखो। फटाफट से लाइक दबा दो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।